भाई क्या तूने नोटिस किया, एनिमल हो या धुरंधर, दोनों फिल्मों में हीरो नहीं विलन ने शो चुराया। इतना बड़ा कोइंसिडेंट कैसे हो सकता है। एनिमल में फिल्म रणवीर की थी, पर रातों रात सुपरस्टार कौन बना? बॉबी देओल। 20 मिनट की एंट्री, 0 डायलॉग्स और गाना जमाल कुतुब पूरे इंटरनेट पर फट गया। हर तीसरी रील बन रही थी बॉबी की स्टेप्स पर। अब धुरंधर में वही कहानी रिपीट। फिल्म रणवीर की है पर चर्चा सिर्फ अक्षय खन्ना की। उनका रहमान डकैत वाला डांस इतना वायरल है कि हर क्रिएटर उसी ट्रेंड पर वीडियो बना रहा है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, ये डांस भी ऑन द स्पॉट बनाया गया था, बिल्कुल बॉबी देओल की तरह। भाई हीरो फिल्म बेचता है पर कल्ट स्टेटस विलन दिलाता है।